दोस्तों आज हम टुसु पर्व के शुभ अवसर पर आज हमारा डीजे बाहर में लगने वाला है। चलिए दिखाते हैं बैक कैमरा से। ये बॉक्स और ये बॉक्स को निकाल चुके हैं, अभी मशीन निकालना सिर्फ बाकी है। चलिए दिखाते हैं। चलिए दोस्तों अभी हम लोगों का मशीन ले जा रहे हैं। अभी दोस्तों अभी हम लोग ले रखते हैं। ये हम लोगों का मास्टर है। तो अभी यहाँ पे यहीं पर ऐसा रख रहे भाई, यहीं पर रखते हैं अभी यहीं पर। चलिए दिखाते हैं, पहले इन लोगों को सेट कर लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आप लोगों का साउंड चेक। आप लोग अभी सब कुछ रेडी हो चुका है। अभी इधर एक कैपेसिटर लगा हुआ है छोटा सा, इधर पूरा दबा के डाल। चलिए दोस्तों अभी मशीन स्टार्ट करते हैं। नमस्ते दोस्तों, डीजे मुकेश ऑफिशियल की तरफ से टुसु मेला में आए हुए सभी टुसुमानी को हार्दिक शुभकामनाएं। तो गाइस करंट भाग चुका है, क्या करें, साउंड चेक नहीं हो पा रहा है, क्या करेंगे दोस्तों। चलिए फिर भी ऐसे ही दिखाते हैं। अभी देख सकते हैं लुक कैसा है। अरे इधर थोड़ा पेंट नहीं कर पाया, स्प्रे खत्म हो गया इसलिए ये पूरा ब्लैक कर दिया। चाहिए दोस्तों तब तक आप लोगों को ये लोग देख सकते हैं, ये इसके लिए गाइस दोस्तों एक ट्विटर लगा पड़ा है। क्या करें, उतना ज़्यादा इसमें लोड नहीं दे सकते, नहीं तो आवाज़ फटता है। ये दोस्तों गाइस चारों में लगा हुआ है और ये बड़ा ऑटो में बड़ा वाला मजे मजे दिल को दुर्खाना मजे मजे दिल को वीडियो एंड करते हैं।
और इतना लंबा नहीं बनाते हैं वीडियो को।